नमस्कार। आज हम मुल्तानी कुका सिरप के बारे में जानकारी लेंगे। मुल्तानी कुका सिरप सभी प्रकार की खांसियों के लिए उत्तम होती है। इसके अंदर तुलसी, वासा, कुलजन, यष्टिमधु और पिपली पाए जाते हैं। तुलसी शरीर की रोग प्रतिरोधकता क्षमता को बढ़ाता है। वासा यह एक कफ को पतला करके बाहर निकालता है। कुलजन सांस लेने में दिक्कत को दूर करता है। यष्टिमधु यह गले के रोगों में लाभदायक है। पिपली यह कफ को उत्पन्न होने से रोकता है। कुका सिरप हम दिन में 2 बार यूज कर सकते हैं।